कविंदर आ जाओ ऊपर। बस बैठा रहो बैठा रहो बैठा रहो बैठा रहो। लबाई लबाई मिठाई खा। मिठाई किस खुशी में? अरे हमारी बिल्ली भी आई, 4 बच्चे दिए 4। अरे कौन सा अनोखा काम कर दिया, कौन सा पाकिस्तान का बॉर्डर पर लट गया, तेरी बिल्ली ने 4 बच्चे दे दिए। मतलब 4 बच्चे देना तू आसम बात में मान रहा? हाँ और मतलब अरे कौन सा पाकिस्तान का बॉर्डर पर लट दिया, तेरी बिल्ली ने 4 बच्चे दे दिए, कौन सा अनोखा काम कर दिया तेरी बिल्ली ने? मतलब 4 बच्चे दिए तो जैसे में कुछ नई बात नजर नहीं आ रही? नहीं तू मुझे एक ही बच्चा देगा दिखा। क्या? हाँ